हेलो, वेलकम टू सिकॉज इलेक्ट्रिक। आप देख सकते हैं हमारे पास ओसवाल कंपनी का 3 HP का सोलर पंप कंट्रोलर आया हुआ रिपेयर होने के लिए। जब इस पर हम स्विच ऑन कर रहे हैं तो ये देखिए क्या फॉल्ट इंडिकेट कर रहा है, ये आप देख सकते हैं। एक करंट अनबैलेंस का इंडिकेशन आ रहा है। ये क्या ड्राइव आउटपुट नहीं कर रहा है, इस चलते करंट अनबैलेंस आ रहा है लोड कनेक्ट करने के बाद भी। चलिए इसे रिपेयर कर लेते हैं। इसे हमने रिपेयर किया, उसके बाद हमने इसे प्रॉपर चेक किया, उसके बाद हमने इस कस्टमर को इसे हैंड ओवर कर दिया।